Hello students, I hope you all are safe and fine at your places and preparing for your exams as well, because your exams are approaching and I hope you are studying well for your exams. So students, this is your computer class, and last week we have started the chapter Scratch, that is more about Scratch. So Scratch you have studied in third as well. First of all, we are doing the revision work of that one, and after that we will move forward with the chapter, this one chapter more about Scratch. So in last class what I have told you is ki I have told you about language, ki language kya hoti hai. Then I told you about what is programming language kya hoti hai. So I told you about programming language as well. So language kya hoti hai students, when we are communicating with each other, for example I am communicating with you. So when we are communicating with someone, we need a language so that we can share our thoughts. हम अपने जो है बातें share, अगर हम किसी से अपने thoughts share कर रहे हैं, so we need a language, we need a medium. जिस medium की हमें ज़रूरत होती है, that is language. So but the main thing is language वो होनी चाहिए which is understandable by you as well and the person with whom you are sharing your thoughts. जिस person के साथ आप अपने thoughts share कर रहे हैं, that language should be understandable by that person as well. So same जैसे हम language के बारे में बात करते हैं, same हम ऐसे ही programming language के बारे में बात करते हैं. Programming language क्या होती है? Language which is understandable by computer. For example, हम अपनी कोई बात computer से, हम अपना we want some work to be done through the computer. So for that programming language is required, so that the work which we are wanted to done by the computer, जो हम computer के through कराना चाहते हैं, वो काम हम computer को जो है explain कर सकें, वो जो है computer के जो language समझ में आए, that is programming language. So I told you we are having lot many computer languages and Scratch is one of them. Scratch उन्हीं में से एक computer language है. So Scratch किस काम आती है? Scratch is basically used to make animated movies, animated projects, stories. So जहाँ पे कुछ animation project बनाने होते हैं, we use Scratch, and that is a very basic language. हम Scratch का use करते हैं. I have explained you about the components of it, उसका title bar के बारे में, menu bar के बारे में, sprite क्या होती है, stage क्या होती है. These things I have explained you in previous lecture. And in this lecture we will move forward with the new things. In today's lecture what I am going to tell you is about hum Scratch ke andar animation kaise dete hain. Hum Scratch ke andar block palette ko use karke uske different jo blocks hai, jaise ki motion block ke bare mein maine aapko last week bataya tha, pen block ke bare mein bataya tha. To in blocks ko hum use karke hum animation kis tarah se dete hain, how we move the sprite, how we used to move the sprite. So जो program आज हम करने वाले हैं with the help of this thing, this is एक sprite है. You can take any sprite, आप अपनी इच्छा से कोई भी sprite ले सकते हैं. That can be, I have taken penguin in that project which I am going to teach today. हमने उसमें penguin लिया है. But if you want to take any other sprite, like cat लेना चाहते हो, ball लेना चाहते हो, कोई animal लेना चाहते हो, या कोई object और लेना चाहते हो, you can take any sprite. So I am teaching you with the example here only, with the flower. This is the flower. So हमने क्या किया है, instructions की help से we have moved the sprite in a circular form with the different color. Means हमने जो है ऐसी instructions we have used कि this flower or this sprite will move in a circular form, it will move in a circular form, it will move in round and with different colors. Means वो different different colors, whenever the sprite will move, how many steps it will move, and it will leave a line behind it, अपने पीछे एक line छोड़ती है different colors के साथ, it will move. So it is going to be very interesting for you. But for that you have to be with me on my computer screen so that you can have a look on the program ki humne wo program kaise banaya hai, humne wo program ko kaise kiya hai, so that and with the help of this you can make many other program. Aap bahut sare programs you can make with the help of
this. So now for this you have to be on my computer screen. Students, now we will move to computer screen. So students, as I told you in last week, we have done about Scratch. मैंने आपको Scratch की introduction दी थी, programming languages क्या होते हैं, programs क्या होते हैं, I have told you about that. And now in this language, I will tell you about Scratch के बारे में सब कुछ, जैसे मैंने last आपको lecture में बताया था. Components of Scratch के बारे में we have done. So this is Scratch as we can see on the screen. सो स्क्रैच पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारी स्क्रैच की विंडो इज देयर. सो वी विल डू अ क्विक रिविजन अबाउट द कंपोनेंट्स. स्क्रैच विंडो के कंपोनेंट्स कौन कौन से होते हैं एंड आफ्टर दैट वी विल मूव टू द प्रोग्राम्स की प्रोग्राम्स कौन कौन से होते हैं. सो सबसे पहले मैंने आपको बताया था ये जो ऊपर वाली होती है बार, दिस वन जहाँ पे लिखा हुआ है स्क्रैच टू ऑफलाइन एडिटर, ये क्या है, दिस इज योर टाइटल बार. और यहाँ जहाँ पे ये फाइल एडिट टिप्स अबाउट ये सब है, दिस इज योर मेन्यू बार. ये क्या है आपका मेन्यू बार, दिस इज योर टाइटल बार मेन्यू बार. एंड ये फाइल एडिट टिप्स अबाउट ये सब क्या है, दीज आर द मेन्यूज. एंड दिस इज योर स्प्राइट, दैट कैट इज योर स्प्राइट. एंड दिस इज योर दिस एरिया, दैट वाइट पोर्शन इज योर स्टेज, जहाँ पे ये स्प्राइट मूव करती है अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस. एंड आई टोल्ड यू कि अगर हमें नई स्प्राइट लेनी है तो हम यहाँ से ले सकते हैं, दिस वन आइकन, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं तो वी आर हैविंग लॉट मैनी स्प्राइट्स. हम यहाँ से कोई भी स्प्राइट चूज कर सकते हैं. आई हैव टोल्ड यू इन लास्ट वीक कि हम यहाँ से स्प्राइट को जो है सिलेक्ट कर सकते हैं. उसके बाद आई टोल्ड यू अबाउट ये सब क्या है, हमारे ये मोशन, लुक, साउंड, ये सब कुछ जो आप देख रहे हो, ये है हमारे ब्लॉक मेन्यू. और ये वाला सारा एरिया, जो ये वाला एरिया है जिसके अंदर ये ब्लॉक मेन्यूज हैं, इसको हम बोलते हैं ब्लॉक पैलेट. दिस इज आर ब्लॉक पैलेट. तो ब्लॉक पैलेट के अंदर ये सारे ब्लॉक मेन्यूज हैं. एंड आफ्टर दैट अलग अलग ब्लॉक मेन्यू में अलग अलग इंस्ट्रक्शंस हैं. जैसे मोशन में, मोशन से रिलेटेड मतलब मूवमेंट से, स्प्राइट की मूवमेंट से रिलेटेड. लुक्स में, स्प्राइट की लुक से रिलेटेड सारी इंस्ट्रक्शंस हैं एज यू कैन सी. और साउंड में, स्प्राइट की साउंड से रिलेटेड. पेन में, इसकी मूवमेंट से रिलेटेड कि जैसे जैसे ये चलेगी तो अबाउट द कलर विच द स्प्राइट विल लीव बिहाइंड. डेटा में अलग इंस्ट्रक्शंस हैं. सो हर एक ब्लॉक मेन्यू में अलग अलग इंस्ट्रक्शंस हैं रिलेटेड टू द स्प्राइट. सो ये तो हो गया हमारा ब्लॉक मेन्यू. ये हमारे हो गए ब्लॉक मेन्यू, डिफरेंट ब्लॉक मेन्यू. एंड ये पूरा का पूरा जो ब्लॉक है इसको हम बोलते हैं ब्लॉक पैलेट. एंड दिस इज आर स्क्रिप्ट, दिस इज आर स्क्रिप्ट एरिया. ये जो है हमारा, ये स्क्रिप्ट एरिया है. यहाँ से हम स्क्रिप्ट को उठाते हैं, ड्रैग करते हैं एंड वी ड्रॉप इट देयर. हमें जो जो इंस्ट्रक्शंस चाहिए होती हैं स्प्राइट की मूवमेंट के लिए, स्प्राइट को मूवमेंट देने के लिए, हम वो इंस्ट्रक्शंस जो हैं यहाँ से उठा के इधर ब्लॉक स्क्रिप्ट एरिया में ले जाते हैं. सो दिस इज आई टोल्ड यू अबाउट द कंपोनेंट्स ऑफ स्क्रैच विंडो. ये हमारे जो मेन कंपोनेंट्स हैं स्क्रैच विंडो के वो हैं. एंड आफ्टर दैट मैंने आपको बताया था वी कैन एड अ स्प्राइट फ्रॉम देयर. हम कोई भी स्प्राइट यहाँ से नहीं ऐड कर सकते. फॉर एग्जाम्पल आई वॉन्ट टू एड अ बॉल, सो आई विल क्लिक ऑन अ बॉल एंड क्लिक ओके, माई बॉल हैज कम देयर. एंड इफ आई वॉन्ट टू रिमूव यहाँ से कैट, आई वॉन्ट टू रिमूव, सो वट आई विल डू इज यहाँ पे आई विल क्लिक ऑन दिस स्प्राइट एंड डिलीट, राइट क्लिक एंड डिलीट. सो इससे क्या होगा, माई स्प्राइट दैट आई डोंट वॉन्ट टू यूज दैट विल बी डिलीटेड. सो दैट इज हाउ आई कैन चेंज द स्प्राइट ऑफ अ इन अ स्क्रैच विंडो. हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं. सो इतना क्लियर है. वी विल मूव फर्दर, हम आगे मूव करेंगे. मैंने आपको स्प्राइट के बारे में बता दिया, स्क्रैच की विंडो के बारे में बता दिया, स्टेज के बारे में बता दिया, ब्लॉक पैलेट में के बारे में बता दिया एंड स्क्रिप्ट एरिया के बारे में भी बता दिया. एंड आपको ये भी बता दिया कि हम इंस्ट्रक्शंस कैसे मूव करते हैं. यहाँ से हम ट्रैक करके इंस्ट्रक्शंस को इस एरिया में ड्रॉप करते हैं. जो इंस्ट्रक्शंस हमें चाहिए होती हैं, जिस भी
ब्लॉक की इंस्ट्रक्शंस हमें चाहिए होती हैं, ये डिफरेंट ब्लॉक्स हैं, जो जिस भी ब्लॉक से मुझे इंस्ट्रक्शंस चाहिए जस्ट आई विल क्लिक ऑन द इंस्ट्रक्शंस एंड ड्रैग इट, इसको जैसे कहते हैं खींच के लेके आना है, सो आई विल ड्रैग इट एंड लीव इट देयर, इसको यहाँ छोड़ देंगे. सो दिस इज हाउ वी विल टेक द इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम द डिफरेंट ब्लॉक्स. और अगर मुझे किसी इंस्ट्रक्शंस को यहाँ पे किसी इंस्ट्रक्शन को रिमूव करना है, सेम प्रोसीजर मैं यहाँ से इंस्ट्रक्शन को उठाऊंगी हमारे स्क्रिप्ट एरिया से एंड आई विल मूव इट अगेन बैक देयर, मेरी इंस्ट्रक्शन वहाँ वापस चली जाएगी. टेक इट फ्रॉम द ब्लॉक, टेक इट फ्रॉम द स्क्रिप्ट एरिया एंड मूव इट टू द ब्लॉक पैलेट, हम इसको ब्लॉक पैलेट की तरफ मूव करेंगे. दिस इज हाउ माई इंस्ट्रक्शंस विल बी मूव्ड. सो देखो ये मैंने सारी स्क्रिप्ट एरिया से फिर इंस्ट्रक्शंस उठाई और वापस ब्लॉक पैलेट में मूव कर दी. सो दिस इज हाउ वी विल ड्रैग और ड्रॉप द इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम द ब्लॉक पैलेट टू स्क्रिप्ट एरिया. एंड आफ्टर दैट आपको ये भी बता दिया कि आप कैसे कैसे जो है इंस्ट्रक्शंस को जो है मूव करोगे. सो अब हम करेंगे कि हमें प्रोग्राम्स कैसे बनाने हैं. सो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स, आई विल टेल यू अ प्रोग्राम, हम एक प्रोग्राम बनाएंगे जिसके अंदर हम जो है हमारी स्प्राइट को जो है मूव करेंगे और हमारी स्प्राइट मूव करते हुए एक सर्कल बनाएगी डिफरेंट कलर्स का. सो मैं आपको अभी एक प्रोग्राम यहाँ पे बना के दिखाऊंगी बाय यूजिंग द डिफरेंट इंस्ट्रक्शंस. सो फर्स्ट ऑफ ऑल what I am going to do is just look at the instructions carefully. So students, मैंने यहाँ पे ball की जगह पे I have taken a penguin. अगर मुझे penguin का size यहाँ से या sprite का size छोटा करना है तो मैं यहाँ shrink पे click करूँगी and I will click on the sprite, तो मेरी sprite जो है छोटी हो जाएगी. And if I want to increase the size of the sprite, I will click on grow button and again the same procedure, I have to click on the sprite and my sprite size will be increased to the shape or the size whatever I want. Now I told you about ki we will do a program jisse ki when sprite will move it will draw a circle behind it, it will draw starting drawing a line behind it, apne piche wo ek line banana shuru kar degi. So I'm just making it bit small. Now, first of all, what we have to do, we have to start selecting the instructions. So, motion block में मैंने आपको बताया था कि इसकी movement से related होती हैं instructions. So, first of all, what we have to do is move 10 steps. So, इससे क्या होगा? Sprite जो है 10 steps move करना शुरू कर देगी. अगर मैं sprite को ज़्यादा move कराना चाहती हूँ तो what I have to do is यहाँ 10 पे I will click and I can give the number whatever I want. 10 की जगह if I want to give 20, so I will write 20 over there. And if I want to decrease the steps, I can decrease as well. So here I can write the number according to me, the steps which I want that sprite move. So I have written 20 over there. After that turn 15 degree. Why I have used turn 15 degree? क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि मैं चाहती हूँ कि sprite circle में move करे. तो वो circle में move कैसे करेगी? वो यहाँ से 15 degree पे हर एक 20 steps के बाद it will start turning at 15 degree. First of all, what sprite will do? Sprite क्या करेगी? 20 steps move करेगी and then it will turn to 15 degree. फिर 20 steps move करेगी, it will turn to 15 degree. ऐसे हर बार 20 steps move करते 15 degree के साथ it will start drawing a circle behind it. और अभी इसमें we are going to add some more instructions. Now in pen block. पेन ब्लॉक में कौन सी इंस्ट्रक्शंस होती हैं? पेन ब्लॉक में इंस्ट्रक्शंस होती हैं कि जब भी स्प्राइट मूव करे तो वो अपने पीछे जो है एक लाइन बना के चले विद द डिफरेंट कलर्स और विद द डिफरेंट साइज. सो पेन अप और पेन डाउन आपको दो इंस्ट्रक्शंस दिख रही हैं. पेन डाउन का मतलब होता है स्टार्ट ड्रॉइंग, मतलब स्टार्ट मेकिंग अ लाइन और स्टार्ट मेकिंग अ ट्रेल बिहाइंड इट. और पेन अप का मतलब होता है कि पेन उठा लो. जैसे इन फॉर एग्जाम्पल इफ आई विल से यू कि पेंसिल अप, तो पेंसिल अप का मीन्स है कि आप अपनी पेंसिल जो है कॉपी से ऊपर उठा लो. एंड पेंसिल डाउन
मीन्स पेंसिल पेपर पे डाउन कर दो एंड स्टार्ट राइटिंग. सो दिस इज पेन अप एंड पेन डाउन डू. सो आई एम हेयर टेकिंग पेन डाउन क्योंकि मैं क्या चाहती हूँ अब वो अपनी ड्रॉइंग जो है शुरू करे. सो हेयर इज माई इंस्ट्रक्शन पेन डाउन. आई एम टेकिंग इट पेन डाउन एंड पेन डाउन के बाद यहाँ पे है इंस्ट्रक्शन सेट पेन साइज. सो सेट पेन साइज यहाँ पे अगेन वन है. अगर मैं चाहती हूँ कि वो लाइन जो है बिल्कुल थिन हो देन आई हैव टू कीप इट वन. एंड इफ आई वॉन्ट कि दैट लाइन इज बोल्ड, अगर वो लाइन बोल्ड हो या थोड़ी स्ट्रांग हो या थोड़ी थिक हो तो आई हैव टू चेंज द साइज फ्रॉम देयर. और वही सेम प्रोसीजर आई कैन चेंज द साइज बाय वट एवर आई वॉन्ट बाय 2, 3, 4, 5 और उससे भी ज़्यादा. सो अगेन आई एम मेकिंग इट 10. सो यहाँ तक आई थिंक क्लियर हो गया. मूव 20 स्टेप्स मीन्स स्टार्ट मूविंग, स्टार्ट मूविंग वट एवर स्टेप्स आर गिवन इन द बॉक्स हेयर. आफ्टर दैट टर्न 15 डिग्री. टर्न 15 डिग्री मीन्स उतने डिग्री पे टर्न कर जाओ जितने डिग्री दिया हुआ है. अगेन वी कैन चेंज द डिग्री फ्रॉम देयर एज वेल बट 15 डिग्री इज एनफ टू रोटेट इन अ सर्कल. आफ्टर दैट पेन डाउन. पेन डाउन मीन्स पेन डाउन कर दो एंड स्टार्ट ड्रॉइंग नाउ. आफ्टर दैट सेट पेन साइज टू 10. सेट पेन साइज मतलब पेन की थिकनेस, थिकनेस कितनी होनी चाहिए. एंड वन मोर इंस्ट्रक्शन इज लेफ्ट दैट इज सेट पेन कलर बाय 10. सेट पेन कलर बाय 10 मतलब हर बार जो है कलर के अंदर 10% का चेंज आता जाए. अगर मैं यहाँ पे सेट पेन कलर के अंदर 0 कर दूंगी तो वो कलर जो है इट विल बी द सेम फॉर द सर्कल. एंड इफ आई डोंट चेंज द सेम, इफ आई डोंट चेंज हेयर पेन कलर सो द कलर विल बी सेम. इफ आई एम, आई हैव रिटन 10 ओवर देयर तो वो हर बार क्या करेगा 10% का जो है हल्का हल्का सा कलर चेंज कर देगा. सो नाउ दिस, दीज आर द इंस्ट्रक्शंस टू ड्रॉ अ सर्कल. लेकिन अब हम इसको रन कैसे करेंगे, हाउ वी हैव टू रन. वी हैव टू, ये जो हमारा जो सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस है पूरा हम इस पे क्लिक करेंगे. यू कैन सी दैट स्प्राइट हैज स्टार्टेड मूविंग फ्रॉम देयर. अगेन इट हैज स्टार्टेड मूविंग. अगेन इट हैज स्टार्टेड मूविंग. सो एज यू कैन सी इट हैज स्टार्टेड ड्रॉइंग द लाइन बिहाइंड इट. सो इट वॉज ब्लू इनिशियली, देन पर्पल, देन थोड़ा सा 10% इफेक्ट, देन इट इज पिंक, देन अगेन लिटिल बिट 10% इफेक्ट बाय रेड. आफ्टर दैट रेड से दैट इज ऑरेंज एंड नाउ प्रॉपर ऑरेंज इज हेयर. सो इट इज चेंजिंग कलर बाय 10%. आफ्टर ऑरेंज इट इज येल्लो, येल्लो के बाद ग्रीन, ग्रीन के बाद अ बिट डिफरेंट कलर ऑफ ग्रीन, एंड नाउ इट इज चेंजिंग कलर ऑफ डिफरेंट ग्रीन, ग्रीन टू ब्लू. सो एज यू कैन सी इट हैज ड्रॉन अ सर्कल बिहाइंड इट. इसने सर्कल जो है अपने पीछे ड्रॉ कर दिया. सो दिस इज हाउ वी कैन ड्रॉ द सर्कल. बट दिस इज नॉट ओनली सर्कल, वी कैन डू डिफरेंट डिफरेंट, वी कैन यूज इट इन डिफरेंट डिफरेंट मैनर टू मेक द डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स, टू मेक द, टू यूज डिफरेंट डिफरेंट स्प्राइट्स फॉर डिफरेंट डिफरेंट वर्क. हम डिफरेंट डिफरेंट स्प्राइट्स को डिफरेंट डिफरेंट वर्क के लिए हम यूज कर सकते हैं. मोर एग्जाम्पल्स आई विल गिव यू, बट उससे पहले आई अगेन वॉन्ट टू टेल यू वन थिंग. अब जैसे मैंने ये सर्कल ड्रॉ किया है बट आई वॉन्ट टू क्लियर इट, तो हम क्या करेंगे, एज यू कैन सी यहाँ पे एक क्लियर का ऑप्शन है. मैंने यहाँ पे क्लियर कर दिया इसके ऊपर ही. सो बट नाउ वट विल हैपन व्हेन आई नाउ क्लिक ऑन इट, इट विल बी क्लियर. सो स्क्रीन को क्लियर करने के लिए हमें ऊपर एक क्लियर का ऑप्शन देना पड़ता है. लेकिन अब मैं चाहती हूँ कि फिर से ये मेरा काम करना शुरू कर दे. सो व्हाट आई हैव टू डू इज मुझे यहाँ से क्लियर को वापस हटाना होगा. लेकिन व्हाट आई हैव टू डू इज फर्स्ट आई हैव टू सेपरेट दीज इंस्ट्रक्शंस फ्रॉम द क्लियर एंड रिमूव क्लियर ओनली फ्रॉम देयर. नाउ माय इंस्ट्रक्शंस आर सेपरेटेड. नाउ आई जस्ट वॉन्ट, आई एम जस्ट चेंजिंग लिटिल बिट इन द सेम इंस्ट्रक्शन. सेट पेन साइज को मैं 10 की जगह यहाँ पे 30 कर रही हूँ. अब आप देखेंगे
कि इसके साइज के अंदर इंक्रीज हो जाएगा और मैं सेट पेन कलर को कर रही हूँ 0. सो नाउ यू विल सी द चेंज. सो नाउ अगेन इट हैज स्टार्टेड ड्रॉइंग बट इट हैज स्टार्टेड विद 30 एंड द कलर इज सेम. एज यू कैन सी द कलर इज सेम बिकॉज वट आई हैव गिवन इज चेंज कलर बाय 0. सो इट इज नॉट चेंजिंग द कलर एंड नाउ यू कैन सी द थिकनेस ओवर देयर दैट इज इंक्रीज्ड बाय 30. सो दिस इज हाउ वी कैन चेंज द इंस्ट्रक्शंस अकॉर्डिंग टू आर रिक्वायरमेंट. हम अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम जो है इंस्ट्रक्शंस चेंज कर सकते हैं. नाउ वी कैन यूज दीज इंस्ट्रक्शंस टू डू डिफरेंट डिफरेंट टास्क. अभी हमने सर्कल बनाया है, वी कैन मेक रेक्टेंगल एज वेल विद दिस, बट दैट इज यू हैव टू ट्राई. आप अपना ट्राई करेंगे कि हाउ यू कैन मेक द ट्राइंगल विद इट, हाउ यू कैन मेक द स्क्वायर विद इट एंड हाउ यू कैन डू डिफरेंट टास्क विद इट. बट नेक्स्ट वीक वी विल मीट विद द डिफरेंट टास्क ऑन इट. हम एक डिफरेंट टास्क इसके ऊपर फिर से ट्राई करेंगे सो दैट द थिंग्स विल बी मोर क्लियर टू यू. बट टिल द टाइम यू हैव टू ट्राई दीज इंस्ट्रक्शंस के साथ यू हैव टू ट्राई टू मेक द सर्कल एट होम. फर्स्ट ऑफ ऑल वट यू हैव टू डू इज इंस्टॉल द स्क्रैच. एज आई टोल्ड यू इन लास्ट वीडियो हाउ यू कैन डाउनलोड द स्क्रैच. आप स्क्रैच को कैसे डाउनलोड कर सकते हो, यू डाउनलोड इफ यू आर हैविंग लैपटॉप और कंप्यूटर एट होम, डाउनलोड द स्क्रैच एंड स्टार्ट प्रैक्टिसिंग इट. दिस वॉज योर फर्स्ट प्रोग्राम, यू कैन ट्राई इट एंड ट्राई टू मेक डिफरेंट शेप्स विद इट. If you can try to make it, but yeah, definitely we will meet in next video with next shape or with next program. But till the time, you try to make this shape and try to explore it. And this is done with your lecture. I have done with your lecture and we will meet with something new in our next lecture. Bye, students.